हेलो फ्रेंड्स, विजयास क्रिएटिव गार्डन में स्वागत है आपका। ये देखिए मैं आपको क्या दिखा रही हूँ। ये मैं दिखा रही हूँ क्रसुला कैंप फायर। एक जो है ये सकुलेंट्स है, ये मैंने ऑर्डर किया था ऑनलाइन। कई दिन पहले से आया हुआ है, मुझे पता नहीं चला। आज मैं सफाई कर रही हूँ तो इसका मैंने बॉक्स देखा पड़ा हुआ। मुझे इतनी खुशी हुई कि मैं इमीडिएटली बैठ गई इसको खोलने के लिए, और मैंने सोचा चलो आप लोग को शेयर करें। देखते हैं इसकी पोजीशन क्या है। खुशी भी हो रही है, थोड़ा डर भी लग रहा है कहीं मेरा प्लांट ख़राब ना हो गया हो, क्योंकि ये काफ़ी दिन पहले का आया हुआ है। 2-3 दिन तो मेरे ख्याल से हो ही गए होंगे, क्योंकि 4 को ऑर्डर किया था, 2-4 दिन बाद आ गया होगा। ये घर वालों ने ला के रख दिया इसको ऐसे ही, मुझे पता ही नहीं चला, किसी ने बताया ही नहीं मुझे। एक्चुअली मेरे बच्चे जो हैं सब बाहर रहते हैं और सब आए थे उस समय दशहरे में, फिर चले गए। ये जो है हल्का सा मॉइस्ट है, बिल्कुल पेपर है। कितनी बढ़िया पैकिंग करके देते हैं, वो लग रहा है ठीक रहेगा। ये बिल्कुल प्लास्टिक जैसा लग रहा है। ओ माय गॉड, सो स्वीट। ये देखिए, लग रहा है चल जाएगा ये। इसकी जो थोड़ा सा फंगस लग गया है, ब्लैक से पड़ गई हैं लीव्स इसकी। ये वाला देखिए, डिज़ाइन कितनी अच्छी लग रही है इसकी, इसमें फंगस इस लीफ में लग गया है। रूट देखिए, इसकी रूट्स बढ़िया चल रही हैं, ऐसा लग रहा है लग जाएगा प्लांट ये वाला। बस इसको इमीडिएटली लगा देते हैं, बाकी काम बाद में किया जाएगा। इसके लिए मैंने ऐसे ही अभी मिट्टी तैयार कर ली है। इसमें स्पेशल कुछ नहीं मिला रहे हैं, बस ज़्यादा बालू मिला रखी है, क्योंकि जितने भी सकुलेंट्स हैं इनको जो है वेल ड्रेन सॉइल चाहिए, जिसमें कि पानी बिल्कुल ना रुके, नहीं तो रूट्स जो है ख़राब हो जाएंगी। और मैंने मिट्टी में पानी पर्याप्त मिला लिया है, क्योंकि पता नहीं कितने दिन पहले का चला हुआ है, मैं नहीं चाहती ये सूख जाए। और ये नीचे की जो स्टेम्प है इसको तो काट लेते हैं, क्योंकि ये सॉइल के पास पहुंच जाएगी तो हो सकता है ये खराब हो जाए, इसमें फंगस लग जाए। दिवाली का समय है, पटाखे बहुत बज रहे हैं, इसको भी काट लेते हैं। हाँ, अभी ये पहले इसको लगा के देख लें एक बार, क्योंकि ऊपर का जो फोलिएज है ये काफ़ी हैवी सा हो रहा है, तो प्लांट्स झुक, जैसे लग रहा है झुक जाएगा, इसको स्ट्रेट हो नहीं पा रहा है ये। ज़्यादा हमें काटने का मन नहीं कर रहा है, कहीं ख़राब हो जाए। हाँ, जितना भी ये कटी हुई हमने रखी थी ये भी लगा देते हैं, क्योंकि इसको तो मैं पहली बार लगा रही हूँ। जो जेड प्लांट है, एलोवेरा, ये सब इसी वैरायटी के हैं, सब ऐसे ही स्टेम से ग्रो हो जाते हैं, तो ये जो इसकी जो वेस्ट है ये भी सब ग्रो हो जाएगा। अभी इसको हम कुछ दिन शेड में ही रखेंगे, 2-4 दिन, फिर हल्की हल्की रोशनी में रखेंगे, डायरेक्ट इसको धूप में नहीं रखेंगे, कहीं ख़राब ना हो जाए। ये दोस्तों, मेरा देख करके इसको बहुत दिन से मेरा मन कर रहा था। हमेशा मैं फेसबुक इन सब में फ़ोटो देखती थी, कभी भी ख़रीद नहीं पाती थी। मैंने इलाहाबाद की भी कई नर्सरीज़ में इसको ट्राई करा, कहीं मिल जाए मुझे, लेकिन कभी कहीं पर भी नहीं मिला। सब आश्वासन दे देते थे कि आएगा तो भेज से आपको दिया जाएगा, लेकिन एक बार भी नहीं मिला। तो जब मैंने इसको ऑनलाइन देखा तो मैं अपने आप को रोक नहीं सकी, और मैंने कहा चलो एक बार ट्राई करते हैं, रिस्क लेते हैं इसको ख़रीदने का। देखिए कितना सुंदर है। इसके बताते हैं, गर्मियाँ जब ज़्यादा भीषण गर्मी पड़ती है तो जो इसकी टिप है ये ऑरेंज सी हो जाती है, इसीलिए इसका नाम शायद कैंप फायर पड़ा है, क्योंकि फायर की तरह हो जाता है। ये मेरा ग्रैंडसन, ये भी बहुत शौकीन लग रहा है प्लांट्स का, ये भी बार बार टच करता है। जितने मैं वीडियोस बनाती हूँ सब में मेरे आसपास ही रहता है। उम्मीद है दोस्तों पसंद आया होगा मेरा गिफ्ट ये वाला। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, हैप्पी दिवाली।